भूखा किसान सारे समोसे खा जाता है, फिर भी भूख मिटती नहीं तो अपनी बिल्ली पर चिल्लाता है। बिल्ली डर कर खेत की ओर भाग जाती है। रास्ते में एक स्कूल बस खड़ी होती है। वह उसमें चढ़ जाती है। तभी एक आदमी बस में एक संदिग्ध बैग छोड़कर भाग जाता है। बैग से टिक टिक की आवाजें आती हैं। बच्चे रोने लगते हैं। बिल्ली बैग के पास जाती है, सूंघती है, फिर अपनी जान जोखिम में डालकर उसे बस से बाहर फेंक देती है। बम फटता है, लेकिन कोई घायल नहीं होता। बिल्ली की पूंछ जल जाती है। फिर भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया? यह बिल्कुल अच्छा नहीं किया।